So here we see about the different articles, as I've said, which are related to fundamental rights, not the fundamental rights per se, but related to fundamental rights. So in these, firstly, we'll do all these one. You have 12, 13, 33, 34 and 35. And when the time will come, then we'll do the once we do the concept, etc. And then what we'll do is ki different rights jo hai aapke, like 14 onwards, jo exactly fundamental rights hai, unko hum karenge, theek hai? And now amongst them also, article number 13 jo hai, theek hai, the laws which are inconsistent with fundamental rights, we have done in greater detail. I hope you remember. Ye wala jo hai, aapko jab pehle sari details padha rahe the, to ये काफ़ी डिटेल में हमने करा हुआ है. सो दिस इज़ नॉट समथिंग दैट आई विल टच. सो बेसिकली हम लोग जो भी बात करेंगे दैट विल रिवॉल्व अराउंड 12 एंड देन 33, 34 एंड 35. सो प्लीज़ इन केस यू आर नॉट एबल टू फाइंड दैट सिंक और लिंक हियर, सो प्लीज़ डू चेक द अर्लियर वीडियोज. एवरीथिंग इज गिवन हेडिंग. वी वर डिस्कसिंग आर्टिकल 368, तो उसी के कॉन्टेक्स्ट में 368 इज़ अबाउट अमेंडमेंट, तो वी हैव डन द आर्टिकल 13. यू सी द लिस्ट एंड यू विल गेट इट. ठीक है, सो एवरीथिंग वर्बैटिम इज़ डन देयर. Now quickly moving to article number 12. Now see, article number 12, अगर हम verbatim देखें, so it gives you the definition. ठीक, इसलिए यहाँ पर general लिखा हुआ है. These two are general articles. So article 12 gives you the definition and they are telling you very clearly that in this part मतलब part 3, which is about fundamental rights. So in this whole part, unless the context otherwise requires, which means if anything specific, any other context specifically requires anything else, then that mention is a different thing. But otherwise, in this part, the term state includes, now focus here. Here the state does not only mean your nation state. If it means nation state also, then it has certain subparts. So it is government and parliament of India. Government here definitely means executive, you know, that is why I've done the basics of legislature, executive with you earlier. So this is about the central executive and the central legislature, or the union executive and the union legislature. I hope you understand. Central executive, governor, government, and union legislature, parliament, okay? And government and legislature of each state, which means state executive and state legislature. So in short, if I have to write here, let's say, so this will signify is your union executive and union legislature. This will signify is your state executive and state legislature. ठीक है, then it says all the local or other authorities within the territory of India. So local authorities will have your panchayat, municipality. ठीक है, for the time being we have these two local governments, or any other authority within the government of India, sorry, within the territory of India or under the control of government of India. So here the idea is that anything which is under the government, ठीक है, यही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है book में जो दिया हुआ है, that is what I have given here. So article 12 is giving you the definition for part 3 and it gives you the definition of state. So state includes executive and legislative organs of state and union government. This is what I just gave you, executive and legislative organ of union and state. ठीक है, then all the local authorities and any other authority, be it state or non-state authority, but related to the government somehow. So actions of these agencies can be challenged in courts as the violation of fundamental rights. So whenever we are telling that state has violated something, which means any of these organs, if they have violated something, it will be called as violation by the state. Supreme Court ne ye bhi bola hai that even a private body or an agency working as an instrument of state. तो अगर कोई प्राइवेट भी बॉडी है, इवन इफ इट इज़ नॉट अ गवर्नमेंट बॉडी, अगर कोई प्राइवेट भी बॉडी है और एनी सम एजेंसी विच इज़ वर्किंग एज इंस्ट्रूमेंट ऑफ स्टेट, दे विल ऑल्सो फॉल विद इन द मीनिंग ऑफ स्टेट अंडर आर्टिकल 12. तो ऑल ऑफ दीज विल एनकंपास योर डेफिनेशन ऑफ स्टेट. 13, एज आई हैव सेड, इट इज़ अबाउट द लॉज विच आर इनकंसिस्टेंट विद फंडामेंटल राइट्स. वी हैव डन इन डिटेल, सो यू विल हैव टू रीड द मीनिंग ऑफ लॉज योर. मूविंग ऑन टू नाउ दिस कैटेगरी, यू नो द फॉरनर्स एंड एटसेट्रा, ये सब कर लिया है हमने, सो नॉट रिपीटिंग. नेक्स्ट इज़ अबाउट आर्टिकल 33, बिकॉज 14 to 32 आर द फंडामेंटल राइट्स, विल डील देम सेपरेटली. 33 टॉक्स अबाउट, एज आई सेड, आर्म्ड फोर्सेज एंड फंडामेंटल राइट्स. सो इफ यू विल जस्ट सी हियर द वर्डिंग्स, देयर ऑल्सो यू विल फाइंड दैट क्लैरिटी.
नाउ सी 31A, B, C जो एक्सेप्शन है ये भी मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं, सो आई नॉट रिपीट, प्लीज़ चेक दम फ्रॉम द अर्लियर वीडियोज़। 33 पावर ऑफ द पार्लियामेंट टू मॉडिफाई द राइट्स कन्फर्ड बाई दिस पार्ट, मतलब पार्ट 3, इन देयर एप्लीकेशन टू फोर्सेज एट्सेट्रा। सो अब ये कौन से फोर्सेज के लिए वो हो रहा है, रेस्ट्रिक्ट हो रहा है, मेम्बर्स ऑफ द आर्म्ड फोर्सेज और एनी अदर फोर्स जहाँ पे कि उनको पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने में काम दिया जाता है, किसी ब्यूरो, किसी ऑर्गेनाइजेशन जिसको स्टेट ने एस्टैब्लिश किया हो, यू नो, फॉर द इंटेलिजेंस पर्पस और काउंटर इंटेलिजेंस पर्पस, टेली कम्युनिकेशन पर्पस के लिए कोई ब्यूरो सेट किया गया हो एट्सेट्रा। तो एंड व्हाई इज़ द रीज़न इज़ ऑल्सो गिवन दैट देयर राइट्स आर रेस्ट्रिक्टेड और एब्रोगेटेड, दे के नॉट क्लेम दैट हमारा फंडामेंटल राइट्स हमें नहीं मिल रहा है बिकॉज दे आर इन सम स्पेसिफिक फोर्सेज। सो देयर राइट्स कैन बी रेस्ट्रिक्टेड और एब्रोगेटेड, और कौन कर सकता है, पार्लियामेंट कर सकती है लॉ बना के। एंड वाई इज़ इट डन, टू इंश्योर द प्रॉपर डिस्चार्ज ऑफ देयर ड्यूटीज एंड मेंटेनेंस ऑफ डिसिप्लिन अमंग्स देम। कॉन्स्टिट्यूशन द आर्टिकल इटसेल्फ हैज आंसर्ड एवरीथिंग दैट हु कैन रिस्ट्रिक्ट द पावर, हुज पावर कैन बी रिस्ट्रिक्टेड एंड वाई आर वी रिस्ट्रिक्टिंग द पावर। ठीक है, एवरीथिंग इज गिवन हियर। सो इसी को शॉर्ट में अगर हम देखें, सो पार्लियामेंट and not the state legislature, this you have to remember, can restrict or abrogate the fundamental rights of members of armed forces, paramilitary, etc., and it cannot be challenged in any court. Why it cannot be challenged in any court? Because it is directly given in the constitution itself. ठीक है, इसका कोई interpretation करके सरकार गलत तो नहीं कर रही है, it is already given here. And why is the reason? Proper discharge of duties and discipline. ठीक है, now what you have to remember, what is not directly given in constitution but given in the book and you have to remember, and this is actually, they can ask you the question that when we are telling the members of these forces, it includes not only the combat employees. Combat मतलब जो लोग बिल्कुल फोर फ्रंट पर जाके, जैसे आर्मी में, तो जो फोर फ्रंट पर जाके यू नो दुश्मन के साथ उस चीज़ को कन्फ्रंट कर रहे हैं, ठीक है, नो, that includes the non-combatant employees also, मतलब anybody working with these forces, क्योंकि जो safer information है, secure information है, that can remain with these people also ना, गलती से किसी ने मान लीजिए सुन लिया, barber है, cook है, और any worker who is working, so non-combatant employees are also included in the members, उनके fundamental rights भी यहाँ पर restrict हो जाएंगे। ठीक है, moving on, a parliament law enacted under this article can also exclude the court martial. ठीक है, अब ये जो है court martials का क्या है, court martials क्या होते हैं, they are the tribunal established under the military law. अब इनको जो high court या supreme court की jurisdiction से exclude कर सकते हैं क्योंकि इनके लिए exceptions हैं so far as the enforcement is concerned. Then next आता है article 34 which is on the martial law and fundamental rights. Let's read this. So now this is also done. 34 क्या कहता है, restriction on the rights conferred by this part while martial law is in force in any area. So this part यानी part 3 से restriction हो रहा है तब जब martial law, जो अभी आपको बताया military rule, वो in force है. So again it is telling, notwithstanding anything in the earlier provision, Parliament can by law indemnify any person in the state or union service or any person in respect of any act done by him. या तो कोई service का इंसान हो या उसने ऐसा कुछ भी करा हो in connection with maintenance or restoration of order within the territory. ठीक है, उस वैसे territory में जहाँ पे कि martial law enforce रहा है, or validate any sentence passed, punishment inflicted, forfeiture ordered or other act done under martial law. मतलब कुछ ऐसा सेंटेंस एज इन कोई ऑर्डर पास किया गया हो या कोई पनिशमेंट दिया गया हो या कोई फोर फीचर इज़ लाइक यू कैन सी सीजिंग, लेट्स से किसी का सामान ले लेना एट्सेट्रा। सो इफ़ एनी सच थिंग इज़ डन जब मिलिट्री रूल या मार्शल लॉ लगा हुआ है तब भी रेस्ट्रिक्शंस हो जाते हैं राइट्स पे। तो इसको थोड़ा क्लैरिफाई करते हैं बुक के एक्सप्लेनेशन से। सो इट इज़ रेस्ट्रिक्टिंग ऑन द फंडामेंटल राइट्स व्हाइल मार्शल लॉ इज़ इन फोर्स इन एनी एरिया within the territory of India. So parliament can indemnify, अभी जैसा बोला और यहाँ पर क्या होगा, this cannot be challenged in any court. So indemnify means कि आप loss या damage से उसको बचाते हो, any government service or any other person. अभी जैसे ये सारी चीज़ें देखी ना यहाँ पर, service वाली या person वाली,
तो अगर अगर ऐसा ऐसा किसी किसी को को कोई कोई लॉस लॉस हो हो रहा रहा है है तो तो पार्लियामेंट पार्लियामेंट उसको उसको बचा बचा भी भी सकती सकती है, है, यानी यानी उसको उसको कोई कोई डैमेज डैमेज से से सिक्योरिटी सिक्योरिटी भी भी दे दे सकती सकती है है फॉर फॉर एनी एनी एक्ट एक्ट डन डन बाय बाय हिम हिम इन इन कनेक्शन कनेक्शन विथ विथ मेंटेनेंस मेंटेनेंस और और रिस्टोरेशन रिस्टोरेशन ऑफ ऑफ ऑर्डर. ऑर्डर. इफ इफ समबडी समबडी हैज़ हैज़ वर्क वर्क फॉर फॉर द द मेंटेनेंस मेंटेनेंस और और रिस्टोरेशन रिस्टोरेशन ऑफ ऑफ ऑर्डर ऑर्डर इन इन एनी एनी एरिया एरिया जहाँ जहाँ पे पे मार्शल मार्शल लॉ लॉ इज इज इन इन फोर्स. फोर्स. तो तो वहाँ वहाँ पे पे ये ये नहीं नहीं कि कि आप आप बोलोगे बोलोगे कि कि फंडामेंटल फंडामेंटल राइट्स राइट्स नहीं नहीं हो हो रहा रहा है है या या सबको सबको बराबरी बराबरी नहीं नहीं मिल मिल रहा रहा है. है. नो, नो, दैट दैट इज इज एन एन एक्सेप्शनल एक्सेप्शनल केस केस बिकॉज बिकॉज मिलिट्री मिलिट्री रूल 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 इज इज इन इन फोर्स. फोर्स. पार्लियामेंट पार्लियामेंट कैन कैन ऑल्सो ऑल्सो वैलिडेट वैलिडेट एनी एनी सेंटेंस सेंटेंस पास्ट. पास्ट. जो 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 अभी अभी एग्जाम्पल्स एग्जाम्पल्स देखे, देखे, पनिशमेंट पनिशमेंट गिवन, गिवन, फॉरफीचर, फॉरफीचर, जो जो सीजर सीजर होता होता है, है, ऑर्डर ऑर्डर एटसेट्रा, एटसेट्रा, जहाँ जहाँ पे पे मार्शल मार्शल लॉ लॉ है. है. और और ये ये जो जो मार्शल मार्शल लॉ लॉ है, है, द द कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट इज इज बोरोड बोरोड फ्रॉम फ्रॉम द द इंग्लिश इंग्लिश कॉमन कॉमन लॉ, लॉ, ब्रिटिश ब्रिटिश कॉमन कॉमन लॉ लॉ से से आया आया है. है. दिस दिस इज इज द द वर्ड वर्ड इज इज मैंशन मैंशन बट बट नो नो वेयर वेयर इट इट इज इज डिफाइंड डिफाइंड इन इन द द कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन. सच सच काइंड काइंड ऑफ ऑफ क्वेश्चंस क्वेश्चंस आर आर आस्ट आस्ट इन इन प्रीलिम्स, प्रीलिम्स, सो सो रिमेंबर रिमेंबर दिस. दिस. दिस दिस इन इन सिंपलर सिंपलर लैंग्वेज लैंग्वेज मीन्स मीन्स द द मिलिट्री मिलिट्री रूल रूल वेर इन वेर द इन द ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी लॉ लॉ आर आर सस्पेंडेड सस्पेंडेड एंड एंड द द गवर्नमेंट गवर्नमेंट इज इज डेल्ट डेल्ट बाय बाय द द मिलिट्री मिलिट्री ट्रिब्यूनल्स. ट्रिब्यूनल्स. ठीक ठीक है. है. ऑल्सो ऑल्सो नो नो स्पेसिफिक स्पेसिफिक कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन प्रोविजन इज इज देयर देयर विच विच विल विल ऑथोराइज ऑथोराइज द द एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव टू टू डिक्लेयर डिक्लेयर मार्शल मार्शल लॉ. लॉ. इनके इनके सिर्फ सिर्फ इम्प्लिसिट इम्प्लिसिट जो जो बात बात की की गई गई है है ना ना आर्टिकल आर्टिकल 34 34 में, में, सिर्फ सिर्फ उतना उतना ही ही वैलिड वैलिड होगा. होगा. देर देर इज इज नो नो अदर अदर कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन प्रोविजन डीलिंग डीलिंग विद विद दिस दिस मैटर, मैटर, जो जो है है इसी इसी में में है. है. एंड एंड इट इट इज इज इम्पोज्ड इम्पोज्ड अंडर अंडर एक्सट्रॉर्डिनरी एक्सट्रॉर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस. सर्कमस्टेंसेस. सो सो ऑफ ऑफ कोर्स कोर्स देर देर कुड कुड बी बी क्वेश्चन क्वेश्चन कि कि व्हेन व्हेन इज इज मार्शल मार्शल लॉ लॉ इम्पोज्ड, इम्पोज्ड, व्हेन व्हेन इज इज मिलिट्री मिलिट्री टेकिंग टेकिंग ओवर ओवर द द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट, व्हेन व्हेन देर देर इज इज अ अ सिचुएशन सिचुएशन लाइक लाइक वॉर, वॉर, इन्वेजन, इन्वेजन, रेबेलियन, रेबेलियन, ठीक ठीक है, है, एंड एंड दे दे आर आर यूजिंग यूजिंग द द फोर्सेस फोर्सेस टू टू रिस्टोर रिस्टोर द द ऑर्डर ऑर्डर इन इन सोसाइटी. सोसाइटी. ड्यूरिंग ड्यूरिंग मिलिट्री मिलिट्री ऑपरेशन ऑपरेशन या या मार्शल मार्शल रूल रूल ऑपरेशन, ऑपरेशन, अबनॉर्मल अबनॉर्मल पावर्स पावर्स लाई लाई विद विद द द मिलिट्री मिलिट्री अथॉरिटी. अथॉरिटी. बिकॉज बिकॉज गवर्नमेंट गवर्नमेंट के के पास पास तो तो रहता रहता नहीं नहीं है है पावर, पावर, मिलिट्री मिलिट्री अथॉरिटी अथॉरिटी के के पास पास रहता रहता है, है, एंड एंड दे दे कैन कैन इम्पोज इम्पोज रेस्ट्रिक्शन रेस्ट्रिक्शन एंड एंड रेगुलेशंस रेगुलेशंस ऑन ऑन द द पीपल, पीपल, सिविलियंस, सिविलियंस, जो जो नॉन नॉन मिलिट्री मिलिट्री बैकग्राउंड बैकग्राउंड के के होते होते हैं. हैं. उनके उनके अधिकारों अधिकारों पर पर उनको उनको पनिश पनिश भी भी कर कर सकते सकते हैं हैं एंड एंड इवन इवन कंडेम कंडेम डेम डेम टू टू डेथ. डेथ. वेन वेन मिलिट्री मिलिट्री रूल रूल इज इज इम्पोज्ड, इम्पोज्ड, इवन इवन डेथ डेथ कैन कैन बी बी गिवन गिवन टू टू द द सिविलियंस सिविलियंस और और कोई कोई आपको आपको बचा बचा नहीं नहीं सकता सकता है. है. ठीक ठीक है. है. सो सो सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट कोर्ट ने ने लेकिन लेकिन एक एक डिक्लेरेशन डिक्लेरेशन दिया. दिया. डिक्लेरेशन डिक्लेरेशन ऑफ ऑफ मिलिट्री मिलिट्री रूल रूल डज डज नॉट नॉट इप्सो इप्सो फैक्टो, फैक्टो, मतलब मतलब बाय बाय द द वेरी वेरी फैक्ट फैक्ट दैट दैट इट इट इज इज डिक्लेयर्ड, डिक्लेयर्ड, इट इट डज डज नॉट नॉट रिजल्ट रिजल्ट इन इन सस्पेंशन सस्पेंशन ऑफ ऑफ हेबस हेबस कॉर्पस कॉर्पस रिट. रिट. अब अब ये ये हेबस हेबस कॉर्पस कॉर्पस क्या क्या होता होता है, है, दिस दिस वी वी विल विल डू डू व्हेन व्हेन वी वी डू डू आर्टिकल आर्टिकल 32, 32, बट बट अभी अभी के के लिए लिए ब्रॉडली ब्रॉडली जस्ट जस्ट नो नो दैट दैट इट इट मीन्स मीन्स दैट दैट किसी किसी की की कोई कोई अगर अगर अरेस्ट अरेस्ट हुआ हुआ है है तो तो उसकी उसकी फिजिकल फिजिकल बॉडी, बॉडी, यानी यानी उस उस इंसान इंसान को को आपको आपको फिजिकली फिजिकली मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेट के के सामने सामने प्रेजेंट प्रेजेंट करना करना है. है. ठीक ठीक है. है. तो तो इसका इसका एक्सेप्शन एक्सेप्शन है है हेबस हेबस कॉर्पस. कॉर्पस. दिस दिस यू यू हैव हैव टू टू रिमेंबर. रिमेंबर. मूविंग मूविंग ऑन ऑन टी टी सॉरी सॉरी मूविंग मूविंग ऑन ऑन टू टू आर्टिकल आर्टिकल नंबर नंबर 35, 35, विच विच इज इज अबाउट अबाउट इफेक्टिंग इफेक्टिंग सर्टन सर्टन फंडामेंटल फंडामेंटल राइट्स. राइट्स. सो सो यहाँ यहाँ पे पे अगर अगर हम हम देखें देखें तो तो ये ये क्या क्या दिया दिया हुआ हुआ है, है, लेजिस्लेशन लेजिस्लेशन टू टू गिव गिव इफेक्ट इफेक्ट टू टू द द प्रोविजंस प्रोविजंस ऑफ ऑफ दिस दिस पार्ट. पार्ट. सो सो नॉट नॉट विद विद स्टैंडिंग स्टैंडिंग कहीं कहीं पे पे और और कुछ कुछ भी भी जो जो दिया दिया हुआ हुआ है, है, पार्लियामेंट पार्लियामेंट शैल शैल हैव हैव एंड एंड द द लेजिस्लेचर लेजिस्लेचर ऑफ ऑफ स्टेट स्टेट ऑल्सो. ऑल्सो. सो सो दिस दिस पावर, पावर, ये ये कह कह रहे रहे हैं हैं कि कि पार्लियामेंट पार्लियामेंट के के पास पास है है एंड एंड स्टेट स्टेट लेजिस्लेचर लेजिस्लेचर के के पास पास नहीं नहीं है. है. सो सो पार्लियामेंट पार्लियामेंट शैल शैल हैव हैव एंड एंड स्टेट स्टेट लेजिस्लेचर लेजिस्लेचर शैल शैल नॉट नॉट हैव, हैव, वेरी वेरी क्लियरली क्लियरली मैंशनिंग. मैंशनिंग. ठीक ठीक है. है. सो सो पार्लियामेंट पार्लियामेंट विल विल हैव हैव द द पावर पावर टू टू मेक मेक लॉज लॉज विथ विथ रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट टू टू एनी एनी ऑफ ऑफ द द मैटर्स मैटर्स विच विच अंडर अंडर क्लॉज क्लॉज 3 3 ऑफ ऑफ आर्टिकल आर्टिकल 16,16, 3 3 ऑफ ऑफ 32, 32, 33, 33, 34. 34. 33, Thirty-three, 34 thirty-four अभी अभी देख देख लिया. लिया. 16 विल16 बी विल बी रिलेटेड रिलेटेड टू टू इक्वालिटी, इक्वालिटी, उसमें उसमें भी भी रिजर्वेशन रिजर्वेशन रिलेटेड रिलेटेड है. है. एंड एंड 32 32 इज इज अबाउट अबाउट रेमेडी, रेमेडी, दैट दैट इफ इफ योर योर फंडामेंटल फंडामेंटल राइट्स राइट्स
Now, they are also telling that the expression law in force has the same meaning as in Article 372. I'll just read out this article in some time to you verbatim. But here we see the end of this article. But let's see the book description so that it helps us in a simpler language to understand. So 35 keh raha hai sabse pehle that only parliament has the power, very clearly, not the state legislature. To give effect, to give effect matlab ki koi right hai jo humne bana diya, but ab usko effect dene ke liye law banana hoga. Jo, which I gave you in the categorization also, that certain are not self-imposed, they need to be imposed with the help of certain law, theek hai? And it shall vest only in parliament, not state legislature. So parliament will make law with respect to these matters. क्या क्या था Article 16 जहाँ पे residents को एक category की तरह बात की गई थी that they are allowed to prescribe residence कहाँ आप रह रहे हो किस state में as a condition for certain employment होता है ना state specific employment के लिए जो वहाँ के residents होते हैं उनको थोड़ा special privilege मिलता है that is the idea और appointments in a state or UT local authority etc. 32 is empowering the courts to issue अच्छा देखिए now when your rights are not given to you, you can move to the Supreme Court or High Court directly. Okay, that is clear to you under fundamental rights. High Court ke paas to waise bhi ja sakte ho, but under this specifically Supreme Court ke paas ja sakte ho 32. But yahan par ek aur power hai Parliament ke paas that Supreme Court or High Court ke paas to hai hi by Constitution. High Court ke paas 226 hai aur 32 ke under mein Supreme Court ke paas. But apart from these courts, let's say there are lower courts, subordinate courts also. So even to them, if the parliament want, the parliament can issue directions, order and allow them to order any writ of any kind to enforce any fundamental right. Although this has not yet happened. Okay, the parliament has not yet made a law to give this power of issuing any order to any other court, but can be done. So for the time being, only these two courts are dealing with any related matters to fundamental rights. But parliament can give this right to other courts also. Then 33, 34 we are already done with. Then parliament to have powers to make laws for prescribing punishment also. Punishment for what? For those acts which are declared to be offences under fundamental rights. Hai na? Jaise 17 abhi untouchability ka dekha. To iske liye laws bana sakte hain. Theek hai ki hum kya punishment denge. Then 23 mein human trafficking, forced labor ki baat ki jati hai. Uske liye punishment de sakte hain. And parliament is obliged to make laws with respect to these to prescribe punishments after commencement of the constitution. Theek hai? This also we have done. And any law which was enforced at the commencement, theek hai? Before the constitution, that either can be continued in force jab tak parliament usko abolish na kare. And also Article 35 extends the parliament's competence. Ki parliament ke paas ye jo adhikar hai, ye extend ho sakta hai. To make a law on matters specified above, even if some of them are in the state list. कि state list में है तो भी क्या हुआ वो parliament के हाथ में power जा सकती है ठीक है एक बार जल्दी से हम वो article देख So you know that article number 372 which was mentioned there in the original article, बस उसी का explanation, just read the wordings. Continuance in force of the existing law and their adaptation. That is the same thing. The existing law matlab which were given before the or which were in existence before the commencement of the constitution. So unko adapt karna hai ki nahi, unko continue karna hai ki nahi. So it is said that they will also continue until and unless the parliament decides to abrogate them or end them. ठीक है? So with this we are done. And significance part jo yahan pe tha ye to hum kar hi chuke hain. So with this we are done with the discussion on all the additional articles which are related to the constitution. ठीक है जो कि हमें fundamental rights से related चीज़ों के बारे में बताते हैं. Article 12, 13 as I have said, we have done earlier. So please check the video. 33, 34 and 35 is what we are done with. Now we'll jump on to article number 14, which is right to equality. And from there on, we'll take all the fundamental rights one by one. But before doing the fundamental right of equality, there will be one more session talking about the theory of equality, which is again borrowed from your NCERT because they have asked the question on that in prelims. Okay? So, pehle hum equality ke concept ko samjhenge and then we'll see the article given in the constitution starting from article 14. But every other extra aspect related to fundamental rights, I have done with it. Because exceptions jo hain, 31A, B and C, which I have done already earlier. So, a little bit is done. Woh bilkul hum end mein karenge.
प्रॉपर्टी वाला जो है वो भी हम पहले कर चुके हैं. सो व्हेन यू विल सी इन योर बुक यू विल सी दैट मेजॉरिटी ऑफ द एक्स्ट्रा कॉन्टेंट अपार्ट फ्रॉम द आर्टिकल्स आर ऑलरेडी कवर्ड. सो आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो. होप यू आर एंजॉइंग द सेशन. थैंक यू सो मच गाइज. टेक केयर. टिल देन बाय बाय.